अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हुए? तबीयत से ठीक है? शुक्र है जी, मैं भी ठीक हाँ। उम्मीद है तो सभी ठीक हो सो, सारे ठीक हो सो। सुबह सुबह वक्त उठ के गुड मॉर्निंग सारों को। सुबह बखैर। एक शाम वाले पे लें देर मैं हथे चाहिए बना इन्ना कोई किचन नहीं चाहिए मैं ना। नाश्ता बड़े ने उठे दावण छावनी मारी है, तकरीबन 6 का टाइम थी ना पी सवेरे। असल सवेरे उठन दे आदि हैं तो सवेरे नींद खुल वेंदी है। तो मेरे चैनल वाले तो सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो चाहे प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। यूट्यूब वालियों को भी गुजारिश है कि तुम तो मैं सपोर्ट करो यार। लाइटा ऑफ करूँ जा वत एक दफ़ा तो आपको अपने फुलों की जियारत करवाने हैं। बड़े खूबसूरत फुल लगते पे ये मेरे को बहुत पसंद हैं, बहुत ज़्यादा पसंद हैं। बड़े खूबसूरत गेट के उत्ते पैन कर लगते पे। हूँ वैन पे किचन नाश्ता बड़े ने ओए नाश्ता। अस्सलामुअलैकुम, मैं वसीम रुख तो सारे दफ़े मेरा यूट्यूब चैनल रुख बिल्ला का। उम्मीद है सारे दोस्ती को सब बिस्मिल्लाह पढ़ के अज मज़े दबे करन पे शुरू। तो छुट्टी थी कि लेकिन सुता वो आ गया डे खाने वाला आ गया पार्सल वगैरह चाहने वो दिते से वक्त में थोड़ी अपनी रानी को धोने, क्योंकि वक्त कल जुम्मा है। एक भी मैकेनिक दोने उन्हें एक सेट भी करवाने तो एक आज आप वॉश करना पिया, क्योंकि पिछले दीवार Let me show you, let me show you. Look. Let me show you, let me show you. Look. Let me show you, let me show you. Look. Let me show you, let me show you. Look. ये जी मोटरसाइकिल धोने वाले इरफान भाई आ गए। इरफान भाई करना है वज़ू, तो कौन कर मैंने है वज़ू। मैं मोटरसाइकिल धोना करना तकरीबन कोई 10-15 मिनट थी गए ने। इरफान भाई बाहर गए हुए होने वज़ू करने पर वज़ू करके अपना मोटरसाइकिल फाइनल करना। मोटरसाइकिल फाइनल करके तो इवें क्या मैं थोड़ी देर ला के मोटरसाइकिल वॉश कर चुका हूँ। उन्हें कड़े ने थोड़ा देर खुश करके बात में बात हुई। ये कोई कम है तो करे सुनते देखो हूँ आगे का पहले बेहतर थी गई, क्योंकि आगे मैं बस
रफ वो धोना हम ना हूँ आज थोड़ा देर मज़ेदार धोते हम क्योंकि एक कल मैंने हमने मकैनिक की दुकान से पैप अंदर बुका रहे हूँ क्योंकि धोपते वक्त सारा दिन पिया रहा तो सर हूँ तो धुपको नहीं ये पैप में अंदर बुका छोड़ा और थोड़ा खुश कपड़ा गुलेने बात मैं खुश करे ये जी गड्डी सारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मैं इनको सर्विस करके स्टार्ट कर चुका हूँ। देखो आवाज़ थोड़ा प्यारा है, थोड़ा प्यारा है, एडा ज़्यादा भी नहीं आख सकते, थोड़ा प्यारा है। इको मैं लेना अपनी जात है। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह शाम दी अज़ान मिल चुकी है। मैं भी वज़ू वगैरह बढ़ा के बह गया तो मैं मोटरसाइकिल इतनी वाश की थे नहीं बह गया क्योंकि गेट खोलना है। इरफान भाई देखो वो भी आ गया। मैं चलो नमाज़ पढ़ के बाद कमरे लगा वैसा हूँ मैं अज़ान भी मिल गई। शुक्र है नमाज़ पढ़ के नमाज के बाद जो रूटीनों से थोड़ा शेयर करे हूँ। ये जी नमाज वगैरह पढ़ के फारिग किया तो हूँ रोटी का टाइम आ गया। रोटी पढ़ने पे आटा साढ़े ताज़ा है तो रोटी मेरे को बिल्कुल सही पकती नहीं पाई तो बहुत नरम भी मलाया है तो टिक्की की भी एडी ज़रूरत को नहीं है। टमाटर में थोड़े देर तिड़का ला रखे इरफान भाई गया होटल सालन की क्योंकि आज साड़ी देर रमेश का खाना आई पुलाव आई सवेरे टाइम तो इसलिए आज 12 सालन मंगवेंदे पे ये नाल तिड़का थोड़ा रेस होटल है सालन ही तो लामजदार बढ़सी एक रोटी मेरी बड़ी पे दूजी रोटी तो बाकी पेड़े मेरे बड़े पैन इंशाअल्लाह। तो गुजारिश है ने मेरे चैनल वाले 10 सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी करो सब्सक्राइब तो मज़े मज़े की वीडियो देखो चैनल से इंजॉय करो कुकिंग दे बाकी कितने आवन वजन दे इंजॉयमेंट प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब मी। खाने के बाद आ गई चाय दीवारी तो दूध कितने ने मैं जैज ये असा गप शप वाला दूध इस्तेमाल करने काफ़ी मज़ेदार भी दूध दे जैका भी वो काफ़ी मज़ेदार जैका है तो चाय भी पकती खड़ी इंशाल्लाह चाय पीने ये साड़ी डेली की रूटीन है कि रोटी के बाद असें चाय लाजमी ही पीनी है। अगर इस टाइम असा न पीऊँ तो शाम को असा पी किन्ने शाम को न पीऊँ तो इस टाइम लाजमी पीने क्योंकि असा चाय के बड़े दीवाने हैं तो चाय सारी भी पकती खड़ी असें चाय पीने एंजॉय करने बारू का बिल्कुल अंधेरा थी गया क्योंकि बारू का वीडियो बनाने का मज़ा ना सी यही करने वीडियो का एंड उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब प्लीज़ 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 लाजमी करने वक्त मैं एक नई वीडियो के नाल तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।